हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। क्या आप जानते हैं दोस्तों, आयुर्वेद में कटोला को सबसे ताकतवर सब्जी के रूप में माना जाता है। अगर आप आयुर्वेद पर विश्वास नहीं करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि वैज्ञानिक ने इसे विश्व की सबसे ताकतवर सब्जी में शामिल किया है। कटोला में भरपूर मात्रा में फाइटोकेमिकल्स, एक्टिव ऑक्सीडेंट आदि पाया जाता है, जो कि मीट से 50 गुना ज़्यादा ताकत और प्रोटीन होता है। ये एंटी एलर्जिक, किडनी स्टोन से राहत दिलाता है, आँखों की रोशनी बढ़ाता है, ब्लड प्रेशर, कैंसर और वजन को कंट्रोल करता है।